ए अल्लाह मेरे घर के हर कोने को अपनी रहमत से भर दे। या रब हमारे घर से हर परेशानी का साया खत्म फरमा दे। ए परवरदिगार हमारे घर को सुकून और मोहब्बत का गहवारा बना दे। या अल्लाह हमारे घर में कभी रोटी, रिज़्क और बरकत की कमी ना हो। ए अल्लाह मेरे घर को हसद, नजर, बिद और फितनों से महफूज रख। या रब हमारे घर में सिर्फ तेरी रजा वाली बातें हों। ए अल्लाह हमारे घर के अफराद को एक दूसरे के लिए राहत बना दे। या अल्लाह जो दिल आज गम से बोझिल है उसे अपने सुकून से भर दे। ए मालिक